जापान की बुलेट ट्रेन कभी 300 की स्पीड में नहीं दौड़ पाएगी अगर ये ट्रेन ना होगी तो। दरअसल ये है डॉक्टर येलो, जिसको पैसेंजर्स बिठाने के लिए नहीं बल्कि दूसरे ट्रेन में बैठे पैसेंजर्स की जान बचाने के लिए चलाया जाता है, क्योंकि इस पूरी ट्रेन में सेंसर्स और बहुत सारे इक्विपमेंट लगे होते हैं जो रेलवे ट्रैक की हेल्थ का इंस्पेक्शन करते हैं, जैसे कि क्रैक्स वगैरह का पता लगाना। साथ ही ओवरहेड पावर सप्लाई को भी मॉनिटर करते हैं और फिर इसी ट्रेन के डेटा के भरोसे जापान की हाई स्पीड ट्रेन को सेफली ऑपरेट किया जाता है।